we have oxygen cylinder, two oxygen cylinder to give to supply the oxygen to patient require oxygen according to their situation, especially the heart patient, asthmatic patient and patient involving their suffocation in the breathing. These oxygen cylinders have two outlets which are controlled by a lever that can be used on either side of the outlets. Two outlets are fixed in the ambulances to give the oxygen to patient oxygen simultaneously. Accept all these. This is the spotlight to help in the working of rescued during the night and the place where the light, the deficiency of light. खुलता तो नहीं है पूरा ये. This is our dressing box which contains all kind of dressing equipment in the neck collars, extrication collars are also available in our ambulances too. क्या हुआ? मूवी बन रही है आपकी और रिकॉर्डिंग भी हो रही है. हाँ तो फिर ध्यान से. एस्टिगेशन कॉलर्स आर आल्सो प्रेजेंट इन आवर एम्बुलेंस टू. यस सर. सर वो मना कर रहे हैं. मना किया आपको स्टैंड कर रहे हैं नहीं आपका मतलब वहाँ पर बोल रहा है सर वो मना कर रहे हैं नहीं हम नहीं पहने. क्रिएट बैंडेजेस ऑफ क्रिएट बैंडेजेस ऑफ मैनी साइजेस विच आर यूज अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ऑफ द पेशेंट एंड एज ऑफ द पेशेंट. ये रख लो these are the surgical gauze pieces that are used in the dressing of the patient to clean the wounds of the patient and in the dressing of the patient. Next nikalo samaan nikal ke nikal. And for the burning patient, burning cases, we have special kind of a kit which we call burning kit that contains many kind of equipment and medicine in it. Especially it is a surgical scissor, surgical gauze pieces, some gels, lotions to contain it and to maintain the facility and to rescue the patient over burning cases. और कुछ है? एक्सेप्ट ऑल दीज. सीधे को बैठ जाओ बस. ठीक है छोड़ एक निकाल लो ना. एक्सेप्ट ऑल दिस. वी हैव मास्क ऑफ स्पेशल काइंड एट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड. दिस कॉल्ड N95 मास्क विच इज यूज टू एंटर इन द एनवायरमेंट हैविंग स्मोक डस्ट पोल्यूशन लाइक फ्रेगमेंट्स टू clear our air to breathe easily in that environment. In ambulances, we have some kind of a medicine to provide them. This is a tablet capotin which is used in the patients of high blood pressure, high tension, to rescue them, to provide them relief. This is a Polyfex
ointment, skin ointment, which is used to for dressing and topical, which is used in a topical dressing. And this is a very important and the most important tablet for the patient of heart attack and the patient involving inguinal pain and patient of heart pain. This medicine is also available in our ambulances. That is used in sublingual. This is the most common painkiller which is used in our ambulances, that is called Diclodan, which is given intramuscular in a patient involving a fracture or having some kind of a muscular pain. This injection is used. Another surgical equipment in our ambulance is the Prenlas to maintain the IV line of the patient. Many sizes of these Prenlas, IV Prenlas, are present in our ambulances. Many kinds and many sizes of Prenlas are present in our ambulances, which are used according to the age and the condition of the patient. These are of many sizes, and disposable syringes, which is normally of 5 milliliter, having volume. This is the Ventolin solution to nebulize the patient having asthmatic problem. To nebulize them, and this is a nebulize. This is a Ventolin solution to the patient involving SOB problem or having problem in breathing. This is used for nebulizing such kind of a patient. This is our amputation kit. In many cases, like building collapse or some accidents, the patient are required to amputate their organs or some part of their organ. So in such circumstances, amputation kit is provided in our ambulances. This amputation kit contains many surgical instruments. This is a sponge holder. This is a sponge holder to mop and clean the patient with the gauze pieces, and this is a tooth forceps to catch the tissue, to hold the tissue for stitching and clearing, and needle holder. This is the needle holder. This is the needle holder. In case of amputations, such amputation cases required stitching in most of the cases. This is called needle holder to hold the needle for stitching in amputated cases. And this is a tissue holder. Artery forceps. This is an artery forceps, straight artery forceps, and it is used in amputated cases or the most of the cases having a bleeding, a large excess of bleeding. To control this bleeding, artery forceps is used to hold the artery first and then close it. And to hold the artery and stop the blood and close the dorsal end of the artery in the arterial bleeding.
And this kit also contains many kind of injections such as xylocaine, lignocaine. This is called local for the. ये दिस इंजेक्शन इज कॉल्ड लिग्नोकैन हैविंग 2% ऑफ एच सी एल एंड इट इज यूज फॉर द लोकल एनेस्थीजिया एंड फॉर स्टिचिंग सिल्क ऑफ मैनी काइंड एंड मैनी साइजेज दिस इज अ सिल्क ऑफ 2.0 साइज for stitching and these all are sterilized. Isko band karo. You are not looking satisfied. ये हमारा एम्बुलेंसी बैग है, ठीक है, ये हम कहीं भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। आपको मैं खोल के दिखाने लगा, इसमें ये वो तमाम चीज़ें हैं, इसमें वो तमाम चीज़ें हैं जो हाँ। ये हमारा नॉर्मल स्लाइन है, ठीक है, इसी का नॉर्मल स्लाइन 0.9%, ठीक है, नॉर्मल स्लाइन है। इसको यूज़ किया जाता है जख्म साफ़ करने के लिए, ठीक है, और अगर मेडिकल का पेशेंट हो तो उसमें वो यूज़ किया जा सकता है। ब्लड प्रेशर लो हो उसका, ठीक है, ठीक है, उसका ब्लड बीपी लो हो, उसमें यूज़ किया जा सकता है। इसमें हमारा ये, ठीक है, ड्रिप सेट है, इसको हिसाब अटैच करने के लिए, इसको यूज़ करने के लिए। इसके अलावा ये हमारे एमरजेंसी बैग में रिंगर होता है, ठीक है, हार्मोडो इसको कहते हैं, रिंगर लगते हैं, ठीक है। ये ब्लीडिंग हो ज़्यादा हो सकती है इसमें, ठीक है, जो पेशेंट हो हमारा मिल सकता है, आरटीओ मिल सकता है, इसको रोड साइड एक्सीडेंट मिल सकता है, हमारा हादसा या इमरजेंसी में कोई भी पेशेंट हो हमारा, उसको हम लगा सकते हैं, ठीक है। ये एक ब्रेला है, ठीक है, 18 गेज का है, ठीक है, ये यूज़ किया जा सकता है इसमें हमारे पेशेंट में आई लाइन मेंटेन करने के लिए, ठीक है, मतलब शौक में जा रहा है, ठीक है, मतलब शौक में जा रहा है, ठीक है, उसको बताने के लिए, ठीक है, उसमें रिंगर वगैरह लगाने के लिए नॉर्मल स्नैन में 5%, कोई भी चीज़ इंजेक्टेबल देने के लिए उसको, यहाँ तक कि इंजेक्शन लगाने के लिए उसको आई विल मेंटेन करना ज़रूरी है। इसमें डिफरेंट टाइप्स होती हैं, ठीक है, ये 22 गेज का है, ठीक है, 18 गेज का होता है, 16 गेज का होता है, 22 गेज का होता है, 24, और इससे ऊपर बटरफ्लाई होती है, तो बच्चों के लिए यूज़ किया जा सकता है, जो बच्चों के लिए यूज़ किया जा सकता है, हम बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये पार्टनर सोल्यूशन है, ठीक है, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन है, ठीक है, एंटीसेप्टिक सोल्यूशन है, ठीक है, बाउंड वाश के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसमें कोई भी एंटीसेप्टिक किसी भी किस्म का ज़ख्म हो उसमें यूज किया जा सकता है, इस्तेमाल किया जा सकता है, स्टाइलाइजेशन के लिए उसको यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। ये कॉटन रोल है, ठीक है, कॉटन है, इसमें कॉटन यूज़ की जा सकती है ज़ख्म को साफ़ करने के लिए, जख्म को साफ़ करने के लिए, ठीक है, और अदर स्प्रिन वगैरह बनाने के लिए, ठीक है, और ब्लीडिंग वगैरह रोकने के लिए, उसको प्रेशर बैंडिंग करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है डिफरेंट यूज में, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये थायर क्लोराइड है, ठीक है, ये थायर क्लोराइड, ये जो ज़ख्म होते हैं, जो मस्कुलर जो पेन होती है, मस्कुलर पेन जो होती है ना, जिनकी जो अंदर वाउंड होता है, जो इनको जो इंटरनल वाउंड होता है, जो इसमें ब्रूश वगैरह नहीं होते, ब्रूज या ब्रूज वगैरह नहीं होते, ओपन वाउंड नहीं होता, इनके जो इंटरनल इंजरी होती है इसमें, उसके लिए थायर क्लोराइड यूज़ किया जाता है। मसल स्ट्रेच हो जाते हैं जिसमें, मसल पेन हो जाती है, ये पट्ठों में खिंचाव पड़ जाता है, उसकी वजह से जो यूज़ किया जा सकता है इसको। ये पेन किलर है, फ़ौरन रिलायबल है, ठीक है, इससे फ़ौरन जो दर्द है हमारी वो कंट्रोल में आ जाती है, एनेस्थेटिक भी है, ठीक है, उसमें मसल जो है वो स्पाज हो जाते हैं, जिसमें वो उसको पेन को कंट्रोल कर लेते हैं, एक और अच्छी तरह से दर्द दूर हो जाती है। जैसे ये टिश्यूज़ हैं पेशेंट के यूज़ करने के लिए और हैंड साफ़ करने के लिए, ठीक है। उसके बाद ये क्रे बैंडेज है प्रेशर बैंडेज करने के लिए, अगर ब्लीडिंग वगैरह नहीं रुक रही, अगर वेन वगैरह कट गई है या हेड पे इंजरी है, ज़ख्म ज़्यादा है, बड़े ज़ख्म के लिए हम
कि बड़ी ग्रेविटी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं इसमें, डिफरेंट साइज है, छोटी भी है और बड़ी भी है, दोनों किसी भी यूज में इस्तेमाल कर सकते हैं। बस हमारे पास ये कॉडल बैंडेज है, कॉडल बैंडेज है, टोर्निकेट बांधने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, और छोटा बड़ा जख्म हो तो उसको साफ करने के लिए, उसको क्रे बैंडेज करने के लिए, हेड पे, दिमाग पे करने के लिए, हाथों पे करने के लिए क्रे बैंडेज, और उंगलियों पे, टांगों पे, किसी भी जिस्म के हिस्से में क्रे करने के लिए कॉडल बैंडेज भी इस्तेमाल की जा सकती है। और बस हमारे पास ये जो एमरजेंसी बैग है इसमें हमारे पास घास पीसीस भी होते हैं, घास पीसीस जो जख्म को साफ करने के लिए ठीक है उसको इस्तेमाल की जा सकते हैं। उसके बाद हमारे इंजेक्शन है डिक्लोराम, डिक्लोराम इंजेक्शन पेन किलर इस्तेमाल किया जाता है, इसका डिक्लोफेनिक सोडियम साइट्रेट 75 mg 3 ml ठीक है, और उसके बाद डिस्पोजेबल सिरिंज 5 cc की बीडी की इस्तेमाल की जाती है 23 gauge की। इस ये इंजेक्शन जो है IM इंट्रा मस्कुलर लिया जाता है। ये सिकाटीन पाउडर है ठीक है, ये जख्म वगैरह को साफ करने के लिए इसके ऊपर लगाया जा सकता है ठीक है। उसका ये टेबलेट है कैपिटल टेबलेट जो है, ये पेन के लिए इस्तेमाल की जाती है इससे, और ये एनजीसी टेबलेट है ठीक है। एंजाइना पेक्टोरिस में दिल के दर्द में, हार्ट पेन में, जिस किसी भी किस्म के पेशेंट को हार्ट पेन है, दिल में दर्द है, चेस्ट में इन्फेक्शन, उसको एक्सप्लेन किया जा सकता है उसमें दिया जाता है, ताकि उसी पेशेंट को जल्द से जल्द आराम दिया जा सके। और ये सब लिंगुअल है, जुबान के नीचे रखी जा सकती है, जुबान के नीचे, ताकि जल्दी जल्दी होकर पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी आराम मिल जा सके। उसके बाद एस्पिरिन टेबलेट है ठीक है, यही पेन किलर है, इसका एस्पिरिन साल्ट है, इसमें 75 mg एस्पिरिन है, 33 point जो है वो कार्बोहाइड्रेट है। यही पेन किलर सर दर्द के लिए, बाकी हार्ट पेशेंट के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद जनाब हमारा ये एमो बैग है ठीक है, एमो बैग इसका मास्क है ठीक है, इसके ऊपर लगाया जा सकता है, इसके ऊपर लगाते हैं ठीक है, और इसको ये मुंह पे रख के इस तरह ठीक है, और इसको पंप करते हैं, पुश करके एक बार पुश करते हैं और CPR करते हैं, जब पेशेंट को लेके जा रहा हो, हॉस्पिटल में लेके जाना हो, या पहले ये कोशिश करते हैं कि उसको एयर वे उसका क्लीन करें ठीक है, जो हवा की नाली है, सांस की नाली है, उसको साफ करें ठीक है, उसमें एयर वे डालें ठीक है, उसमें एयर वे डालने के बाद उसको क्लीन करें, उसके बाद इसका मास्क लगाएं, ये जो मास्क है, ये मास्क इसका ठीक है, इसका मास्क लगाएं इसके ऊपर, मुँह के ऊपर ठीक है, उसके बाद ये इसको अटैच करें इसके साथ ठीक है, और उसके बाद ये इसको पम्प करें, इसके ऐसे पम्प करेंगे उसके साथ हवा आएगी जो इनहेल करेगा बंदा ठीक है, ये आहिस्ता आहिस्ता से इसको पम्प करना है ऐसे ऐसे ठीक है, ये इंसान हवा सेहत याब हो सके। उस बाद हमारा पोर्टेबल बीपी ब्रेडस है ठीक है, इसमें हम किसी भी पेशेंट की बीपी लेने के लिए, ब्लड प्रेशर लेने के लिए इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। और हमारे हर बैग में जो है वो अलग-अलग से ये ग्लव्स होते हैं जिसको डिफरेंट एमरजेंसी में यूज़ किया जा सकता है ठीक है। उसके बाद तो हमारे में सीजर्स होती हैं, ये कैंची वगैरह हैं हमारे, ये एयरवे है, छोटा भी होता है बड़ा भी होता है, इसमें एयरवे, ये सांस की नाली का जो है सेक्रीशन साफ करने के लिए, हवा साफ करने के लिए इसको यूज़ किया जा सकता है, और ये सीजर है किसी भी एमरजेंसी में यूज़ करने के लिए। और हमारी टोर्निकेट है, अगर किसी को इंजेक्शन वगैरह लगाना है उसको लगाने के लिए, ये करने के लिए, उसको सारी इसके ऊपर बांधते हैं इस तरह से, उसको बांध के तो फिर वो मतलब इंजेक्शन वगैरह देते हैं, या IV लाइन वगैरह मेंटेन करते हैं, सारी उसको दे देते हैं। इसमें जनाब हमारा ये ऑक्सीजन सिलेंडर है,
ऑक्सीजन सिलेंडर है इसमें, तो पेशेंट को ऐसे भी कर पेशेंट है शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, ठीक है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग का पेशेंट है, ठीक है, इसको सांस उखड़ा है, ठीक है, दिल की तकलीफ है, उसको ऑक्सीजन हम प्रोवाइड करते हैं। हमारे पास दो ऑक्सीजन के सिलेंडर हैं बड़े बड़े, ठीक है, इसमें एम्बुलेंस में रखे जा सकते हैं इसमें बड़े आसानी से, जो हम पेशेंट को, जो दिल का मरीज़ है, एसओबी का पेशेंट है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, ब्रीदिंग का पेशेंट है, सांस की तकलीफ है उसको, उसको हम ऑक्सीजन मुहैया करते हैं। ये इसकी ऑक्सीजन के तो सिलेंडर पड़े हुए हैं। उसके बाद हमारे पास एएसडी का सामान है पूरा, एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग। एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग हमारे पास बैंडेजेस हैं, इसमें हमारे पास छोटी सी बैंडेज है 2 इंचज की, सबसे छोटी है, इनके बच्चे को भी हम कर सकते हैं और बड़े को भी कर सकते हैं। हमारे पास 4 इंच की बैंडेज है, बड़ी जो है, मीडियम साइज़ की इसको कहते हैं, जो बड़ों के लिए इस्तेमाल, मीडियम जवानों के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। उसके बाद हमारे पास ये सबसे बड़ी बैंडेज है 6 इंच की, ठीक है, 6 इंच की बैंडेज है, ये हमारे पास यूज़ की जा सकती है पट्टी वगैरह करने के लिए, हाथों पे, पाँवों पे, सर पे, किसी भी किस्म के हिस्से पे यूज़ करने के लिए इस्तेमाल करने, इसको यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद हमारे पास ये बैंडेजेस हैं, ठीक है, क्रेप बैंडेज को कहते हैं, इसमें लचकदार होती है, लचक होती है इसमें, इसको प्रेशर बैंडेज भी कहते हैं, प्रेशर करने के लिए, इनका किसी का अगर जख्म नहीं रुक रहा तो उसको ब्लीडिंग करने के लिए, उसको ब्लीडिंग को रोकने के लिए, वेजन फट जाती है, उसको प्रेशर बैंडेज करने के लिए, ताकि टाइट है, इसमें लचक है, इसको करने के लिए यूज़ की जा सकती है, तो ब्लीडिंग नहीं रुक रही, उसको रोकने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डिफरेंट साइज़ हमारे, ये 6 इंच की है, ये 6 इंच की बड़ी है, और ये छोटी 4 इंच की है, ये दोनों किसी एक ही मकसद के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, बड़ों में भी बड़ी इस्तेमाल कर सकते हैं और छोटों में छोटी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमारे एक्सबॉक्स में ये घास पीसीज होते हैं, ठीक है, घास पीसीज जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, घास पीसीज हमारे, ये घास पीसीज जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं बैंडेज करने के लिए, क्रेप बैंडेज करने के लिए, जख्म साफ़ करने के लिए, पेशेंट का चेहरा ब्लीडिंग साफ़ करने के लिए, चेहरा साफ़ करने के लिए, जो अंदर उसके गले में सिक्रेशन उसको साफ़ करने के लिए, किसी भी किस्म को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा पार्टी लगाने के लिए स्टीलाइज है, उसको पकड़ा भी इसलिए जा सकता है क्योंकि हमने ग्लव्स स्टीलाइज पहने होते हैं, इसलिए ग्लव्स पहन कर इसको यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज हम यूज़ नहीं कर सकते। उस बार हमारी ये स्पेशल बर्न किट है, जिसको कहते हैं बर्न केस, और कोई जल गया पेशेंट, जला हुआ पेशेंट है, वो हमारे पास आया है, ठीक है, हमारे एम्बुलेंस के लिए, उसके लिए हम जो है ना स्पेशल हमारी एम्बुलेंस की, क्योंकि उसमें हमारी सीजर होती है, उसमें कोई हिसाब वगैरह कट गया, जल्द वगैरह उतरी हुई है, उसको काट के उसको अच्छी तरह से वाश करके, नॉर्मल से उसको वाश करके अच्छी तरीके से, ये हमारे पास क्रीम है, पिंच क्रीम, ठीक है, उसको हमारे पास लिग्नोकल क्रीम होती है, ज़ालोगन जेल होती है, और भाई ये ज़ालोगन जेल है, ये ज़ालोगन जेल है, और इसको मिक्स करके उसके जिसम के मुतरासा जो हिस्सा है उसके ऊपर लगाते हैं, ताकि जो पेशेंट जल्दी से सेहतयाब हो सके और उसको जल्द को आराम मिले। ये लिग्नो के लिए, ये एनेस्थीसिया के लिए यूज़ होती है, ठीक है, ये पिंच क्रीम बर्न केस के लिए यूज़ होती है। इसमें इसके अलावा अगर ये सोल्यूशन है, ठीक है, इसमें सोल्यूशन है, ठीक है, ये फोर्सेप्स है, और ये दूसरा घास पीसीज का सामान है सारा इसको यूज़ करने के लिए, और ये टोफल्स है, ठीक है, इसको यूज़ करने के लिए, जो सर्जिकल ग्लव्स है स्पेयर, इसको पार्ट जो है ना यूज़ करने के लिए। एक नाम हमारी बर्न किट है, बर्न किट जो हम किसी भी बर्न केस में यूज़ कर सकते हैं, जो पेशेंट का हिस्सा, किसी किस्म का हिस्सा जल गया, चेहरा जल गया, हाथ जल गए, पाँव जल गए, या जिल जल गई है, किसी भी जिस्म का हिस्सा जल गया, तो उसके लिए हम ये जो है ना ये सामान यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन जो मतलब देख रहे हैं, जो पेन किलर हम यूज़ कर सकते हैं, किसी भी जिस्म के किसी भी हिस्से में सीवियर पेन हो रही है, शदीद दर्द हो रही है, टांग में दर्द हो रही है, सर में दर्द हो रही है, पेट किसी किस्म में दर्द हो रही है, चेस्ट में दर्द हो रही है, किसी भी दर्द के समय इंजेक्शन हम यूज़ कर सकते हैं। ये डिक्लोरान का इंजेक्शन है, 75 mg मिलीग्राम का है इसमें, ठीक है, और 3 ml का होता है ये, और ये दर्द को रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। तो हमारे पास ये इंजेक्शन हैं, एंटी एलर्जी इंजेक्शन पड़े हुए हैं हमारे पास, ये एंटी एलर्जी इंजेक्शन पड़े हुए हैं हमारे पास, ये किसी भी किस्म की इंसान को एलर्जी हो जाती है, शॉप
हो जाता है उसके लिए ये इंसान यूज़ कर सकता है। उसके बाद ये एंटी वोमिटिंग उल्टी कै और बतली के लिए इंजेक्शन ग्रेविनेट इस्तेमाल किया जाता है, ये इंजेक्शन ग्रेविनेट है। ठीक है, इंजेक्शन ग्रेविनेट हम उल्टी वगैरह को रोकने के लिए, चक्कर वगैरह डेजिग्नेशन को रोकने के लिए, रूजरी को रोकने के लिए ये इस्तेमाल कर सकते हैं। जस्ट वी हैव एंटीसिड टेबलेट्स, एंटीसिड टेबलेट्स वी हैव यूज इन एंजाइना पेक्टोरिस, दिल के दर्द के लिए इसको यूज किया जा सकता है। ठीक है, इसमें इंजेक्शन है। ये सब लिंगुअल टेबलेट जो है जुबान के नीचे, सब लिंगुअल, ठीक है, और जुबान के नीचे रखी जाती है ताकि जल्द जुबान का ऐसा वो होता है जो जल्द जज्ब कर लेता है, जुबान के सब लिंगुअल इसको इसमें रखते हैं ताकि जल्द जज्ब होकर अपना असर दिखा और पेन रिलीज हो जाए। हमारे पॉलीफैक्स स्किन ऑइंटमेंट है, ठीक है, ये टॉपिकल यूज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है, जिसमें किसी भी हिस्से में चेहरे पे ही जख्म हो गया या टांगों पे किसी हिस्से में जख्म हो गया तो उसके लिए ब्रूज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ब्रूज किस्म का जो जख्म होता है उसके लिए ज़्यादातर ये यूज़ की जा सकती है। जो हमारे पास ये विंटोलिन सोल्यूशन है, ठीक है, जो भी शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग का पेशेंट आता है, जिसका सांस उकड़ा होता है, सांस का मसला होता है, उसको ये नेबुलाइजर में डाल के ये यूज़ किया जा सकता है ताकि जल्द से जल्द उसका सांस बहाल हो, ठीक है, और उसके बाद में ऑक्सीजन देती है ताकि पेशेंट सेहत याब हो सके। बिकॉज हमारे पास ये ब्रनलास होते हैं, ब्रनलास डिफरेंट गेज के होते हैं, ब्रनलास एक आई विलान मेंटेन करने के लिए ये यहाँ पर लगाए जाते हैं, आई वेन में लगाए जाते हैं इसके लिए। ये डिफरेंट गेज के होते हैं, 16 गेज का कोई होता है, 18 गेज का होता है, 20 गेज का होता है, 22 गेज का भी होता है, और 24 24 गेज का भी होता है, और बटरफ्लाई भी होता है जो बच्चों में यूज़ किया जा सकता है। बिकॉज हमारे पास ये एयर वे और सांस की नाली को जो रुकावट होती है उसको साफ करने के लिए, ठीक है, सिक्रीशन वगैरह साफ करने के बाद उसका ताकि सांस बहाल हो सके उसमें ये एयर भी डाले जाते हैं। डिफरेंट साइज के होते हैं, ये 16 नंबर का भी होता है, 20 नंबर का होता है, 22 नंबर का होता है, ये सारे जो है सांस की नाली को बेहतर, हवा की नाली को बेहतर करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद हमारे पास ये एम्पुटेशन किट है, ठीक है, एम्पुटेशन किट है जो हम किसी का ऑर्गन, इंसान का कोई ऑर्गन, एनी ऑर्गन वो बॉडी से ज़्यादा हो चुका है, ठीक है, उसको इस्तेमाल कराने के लिए उसको फ्रिज में रख के उसमें शॉपर में रखते हैं तो ताकि उसको दोबारा लगाया जा सके, ठीक है, वो दिया फ्रिज में रख के उसको तो हॉस्पिटल तक लिया जा सकता है ताकि उसको दोबारा रीयूज कर, ताकि वो इंसान को लग सके, उसकी वो अजाब बेहतर हो सके। उसके बाद हमारे पास ये टोर्नीकेट है, टोर्नीकेट आईवी लगाने के लिए, आईवी लगाने के लिए या ब्रेला पास करने के लिए या इंजेक्शन वगैरह देने के लिए किसी भी किस्म यूज़ की जा सकती है। उसके बाद छोटी केयर बैंडेज है, तो छोटी केयर बैंडेज बच्चों में इस्तेमाल कर सकते हैं, उंगली वगैरह पे या तो वो जो थम वगैरह पे अंगूठे पे पाँव की उंगली वगैरह में इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये हमारे पास ग्लूकोमीटर है, शुगर चेक करने के लिए, ठीक है, ये हमारे पास एक ग्लूकोमीटर है, ग्लूकोमीटर इसको शुगर लेवल चेक किया जाता है, इंसान का शुगर लेवल कम है या ज़्यादा है, ठीक है, नॉर्मल इंसान का 80 से 180 जो है ना वो नॉर्मल शुगर होती है, ठीक है। उसके बाद ये प्रिकर है, इसको प्रिकर हम कह सकते हैं, इसको प्रिक करने के लिए तो प्रिक करते हैं और ये जो खून निकलता है फिर इसको करके तो वो उसकी शुगर चेक कर सकते हैं। उस बार हमारे पास ये टॉर्च है, टॉर्च यूज़ करने के लिए, चेक करने के लिए, नाइट में चेक करने के लिए, किसी भी पेशेंट को पीपल डायलेटेड है ये नहीं चेक करने के लिए, किसी भी किस्म के लिए हम यूज़ कर सकते हैं उसको। उसके बाद हमारे पास ये लरेंजियोस्कोप है, लरेंजियोस्कोप ये यूज़ की जा सकती है। इसमें ये ब्लेड है, डिफरेंट किस्म के ये ब्लेड है, इसमें डिफरेंट ऑफ टाइप, इसमें ब्लेड है, तो सबसे बड़ा ब्लेड है यूज़ करने के लिए, इसको इस्तेमाल करने के लिए, ठीक है, अंदर इस्तेमाल कर सकता है इसमें इजीली ईटीटी पास करने के लिए इंसान में जो ये यूज़ की जा सकते हैं, जिसको आखिरी सांस नहीं आ, उसको सांस नहीं आ रहा, उसको सांस बहाल करने के लिए लरेंजियोस्कोप इस्तेमाल की जाती है। उसको ईटीटी जो है वो एंडोट्रेकियल ट्यूब वो पास की जा सकती है ताकि उसका सांस बहाल हो सके। उसके बाद हमारे पास ये सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट में स्पॉन्जेस है हमारे पास, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये निडल होल्डर है, ठीक है, और टूथ फोर्सेप है, और दो स्टेट आर्टरी, स्टेट आर्टरी अगर किसी का वेजल वगैरह कट गई है, ठीक है, ब्लीडिंग नहीं रुक रही, उसको रोकने के लिए इसको प्रिक करते हैं, इसको ऐसी तरह यूज़ करते हैं, इस तरह प्रिक करते हैं तो ब्लीडिंग रुक सकती है, किसी भी सीवियर ब्लीडिंग भी इससे रुक सकती है। कोई जख्म का किसी हिस्सा का स्टिचिंग करते हैं हम तो उसको पकड़ने के लिए, हाथ से करते हैं तो उसको पकड़ने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
लीटर होल्डर इसको स्टिच वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अगर कांटे वगैरह किसी को लगाने हैं, जख्म वगैरह साफ़ करना है, इसको ये पकड़ के इस तरह इसको यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरह, ये स्पंजी जख्म को साफ़ करने के लिए। इसमें हमारे पास ये नॉर्मल स्लाइम्स हैं, नॉर्मल स्लाइम्स और रिंगर्स हैं। हमारे पास नॉर्मल स्लाइम है 0.9% नॉर्मल स्लाइम है, इसमें नॉर्मल स्लाइम है। इसमें जख्म को वाश करने के लिए, जख्म को वाश करने के लिए किसी भी किस्म का सीवियर ब्लीडिंग हो रही है या अगर बर्न केस आ गया हमारा, बर्न के जला हुआ जख्म है, तो उसको साफ करने के लिए हमारा नॉर्मल स्लाइम इस्तेमाल की जा सकती है किसी भी जख्म को साफ करने के लिए। अगर मेडिकल का हमारा पेशेंट है उसमें ब्लड भी लो हो रहा है, फील कर रहे हैं उसमें ब्लड लो हो रहा है, तो उसको भी ब्लड प्रेशर लो में भी इसको यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद हमारे पास ये रिंगर है, ठीक है, इंजेक्शन रिंगर लगते हैं। हार्मोटन इसका होता है, इसमें कैल्शियम पोटाशियम सोडियम एसिटेट वगैरह चीज़ें ऐसी में होती है, जो किसी इंसान की स्वेयर बिल्डिंग हो गई है, फ्रैक्चर वगैरह हो गया, इसका टांग वगैरह टूट गई है, तो बाजू का फ्रैक्चर हो गया, हेड इंजरी हो गई है, किसी भी पाँव में फ्रैक्चर वगैरह हो गया, तो उसका यूज़ के लिए अगर ज़्यादा बिल्डिंग होगी तो उसमें उसको कैल्शियम की पोटाशियम की कमी को पूरा करने के लिए, सोडियम को पीने को पूरा करने के लिए इसको यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद हमारे पास दो ड्रिप सेट होते हैं, ठीक है, इसको आईवीलैन इंजेक्ट करके, ठीक है, आईवीलैन पहले मेंटेन करते हैं, मेंटेन करने के बाद ये इसको इंजेक्टेबल करते हैं, ये इंजेक्ट करके इधर इसको यूज़ करते हैं वेन में, आईवी सॉल्यूशन देते हैं इसको। इसके बाद हमारे पास ये सर्जिकल ग्लव्स हैं, सर्जिकल ग्लव्स जो हम किसी भी एमरजेंसी में जाते हैं हम सर्जिकल ग्लव्स पहन के जाते हैं, अदरवाइज हम एमरजेंसी में मिल जाते हैं। उसके बाद हमारे पास ये स्टीलियम्स है, स्टीलियम्स लोशन है, ठीक है, ये हाथों को साफ़ करने के लिए एंटीसेप्टिक सोलूशन है, ये हाथों को साफ़ करने के लिए हैंड्स वाशिंग के लिए यूज इस्तेमाल किया जाता है। सर ये एक्सप्लेन करना है, सर ये करना एक्सप्लेन। So this is the normal classroom that will be going on. How many students? 400. But then work at the district level. For instance, I have a district in charge who is responsible for all the operations over there. We only monitor them if they are in terms of performance. So as far as the emergency paramedic training was concerned, that we were 4 months training. We take in new staff and we train them in different fields of emergency management. And so they're trained in basic life support, they're trained in firefighting, they're trained in rescue, because as you know, we have already had an earthquake. So we do our training now so that smoke drills. So all of them, in order to handle any hazardous material incidents. First party, get to work. So once they're entering into a smoke room or a hazardous environment area, they have to check the door. And once they've done that, they'll do a search in a smoke room. All of them go on hands-on training and a certification process. They're doing this manual with their hands, only feel it. They can only feel it.
And they look for, yeah. Mission complete. Can you do it? Killing them. Through the fire hose drill and the fire hose. Switch. Single hose, single line, go get to it. It looks easy, but if you try to do this yourself, maintaining it at this height and then going through the process, so that all of them have to do the fire hose drills. So you can see whatever, in spite of the place and everything else, we try to make the best of it. We still try not to compromise on the training. So during the training, any person would go through the different specialties, like the yes. firefighters? Yes, they would go through a rotation of all. They would be trained in providing basic life support and on all the, how to handle medical